कोल्ड हुआ है तो इसको क्या आएगी, छींक आएगी। तो छींक आने पे हम लोग डायरेक्ट माउथ को हैंड से नहीं रखते हैं, हमको क्या लेना है, एक टिश्यू पेपर लेना है जो इसने लिया हुआ है ना। अब देखिए अब ये क्या करेगा, इसे छींक आएगी तो ये ऐसे अपने फेस पे कवर करेगा। इसमें क्या होता है, हमको छींक आ रही है ना तो हमको क्या करना चाहिए, हैंड नहीं रखना चाहिए, उसके लिए क्या यूज करना चाहिए, टिश्यू पेपर।